बहुत प्यार था मुझे उससे, हद से भी ज़्यादा, बेहद था। मगर उसने कभी कदर ही नहीं की। पहले तो वो बात करने से कतराता था, फिर जब बात शुरू हुई तो इतराने लगा, फिर धीरे धीरे झल्लाने लगा। कभी एहसान दिखाता था तो कभी ऐसे पेश आता कि जैसे सब कुछ बहुत बेहतर है हमारे बीच। कभी समझ ही नहीं पाई कि उसके मन में है क्या। लेकिन फिर भी मैं खुश थी क्योंकि वो मेरे साथ था। उसका साथ होना ही मेरे लिए जग जीत लेने जैसा था। उसकी हर छोटी बड़ी बात मुझ पर असर डालती थी। वो खुश तो मैं खुश। वो चिढ़ता था तो उसे समझाने लगती। वो गुस्सा होता तो उसे मनाने लगती। गलती वो करता, माफ़ी मैं मांगने लगती। हर जगह हर बार उसको खुद से ऊपर ही रखा मैंने। जितना प्यार किया उतनी ही उसे इज्जत भी देती थी। उसकी कही कोई भी बात कभी नहीं टाली थी। लेकिन फिर भी ना जाने क्यों वो मुझे हमेशा गलत ठहराता गया। हर बार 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 लगातार उसका व्यवहार समझ से परे होता चला गया। मैंने बहुत कोशिश की सब कुछ ठीक रखने की, मगर वो नहीं समझा कि उसकी हरकतों से, उसके रूखे व्यवहार से न सिर्फ मेरा दिल दुख रहा है, बल्कि मेरी नज़र में उसकी इज्जत भी कम हो रही है। वो नहीं समझा कि वो धीरे धीरे उस लड़की को खो रहा है जो उसके एक इशारे पर बिना सोचे समझे, बिना कोई सवाल किए अपनी जान तक दे सकती है। वो अपनी धुन का पक्का निकला। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था इन बातों से। उसके लिए अगर कुछ महत्वपूर्ण था तो वो थे उसके चंद आवारा दोस्त और कुछ बुरी आदतें। फिर एक दिन वो दिन भी आ गया जब उसने अपनी रिस्पेक्ट पूरी तरह से मेरी नज़रों में गिरा ली। एक छोटी सी बात पर उसके मुंह से अपने लिए अपशब्द सुनकर मैं अवाक रह गई। कहना चाहती थी बहुत कुछ, मगर शब्द निकले ही नहीं बाहर। आंखें भर गई मेरी, इसलिए नहीं कि उसने मुझे भला बुरा कहा, बल्कि ये सोचकर कि मैंने कैसे ऐसे इंसान से प्यार कर लिया। इतना दर्द मैंने पूरे जीवन में नहीं सहा जितना उस एक दिन के कुछ मिनटों में मिल गया था। हालांकि कुछ ही देर बाद उसने माफ़ी मांग ली अपने शब्दों के लिए, मगर मैं उसे माफ़ नहीं कर सकी। मेरे मन से उसी क्षण उसके लिए प्यार और सम्मान दोनों ही सदा के लिए समाप्त हो गए। अब ना तो कोई शिद्दत बची थी और ना ही कुछ बेहद रहा था उसके लिए। अगर कुछ बच गया था तो वो थी सिर्फ मैं, अकेली, तन्हा, और बच गया था मुझ में पहले से कहीं ज़्यादा मेरा आत्मसम्मान।